नमस्कार दोस्तों, साजन क्रिएशन में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने वाली हूँ लौकी की सब्जी। लौकी सबको पसंद नहीं है, पर हम बनाएंगे इस स्टाइल से खाएंगे तो सबको पसंद आएगी। तो चलिए बनाते हैं लौकी की सब्जी। तो लौकी की सब्जी बना रहे हैं। तो लौकी को मैंने छील लिया है, धो के उसके राउंड पीसेस कर लिए हैं। उसके बीच से जो बीज आता है वो मैंने निकाल दिया है, जिससे कि हम इसमें मसाला भर सके। तो ऐसे पीसेस करके इसको रखना है और अब इसका मसाला करेंगे। एक टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर लेना है, डेढ़ स्पून लेंगे। आप ज़्यादा तीखा खाते ज़्यादा डाल सकते हैं। 2 टेबलस्पून हम धनिया पाउडर डालेंगे। टेस्ट के हिसाब से नमक डालेंगे। हल्दी थोड़ी डालेंगे। मैं ड्राई चटनी जो अदरक और लहसुन की मैंने बनाई हुई है, वो उसकी लिंक मैंने छोड़ी हुई है, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रख दूंगी। तो 1 बड़ा चम्मच ये ले ले, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। आधा नींबू मैंने निचोड़ के रखा था, उसका जूस डाला है इसमें। 1 टेबलस्पून ऑयल डालेंगे। और एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट है, जो है कि पीनट्स को मैंने जो मूंगफली आती है उसको क्रश करके रखा हुआ है, और उसमें कोई भी जो मीठा बिस्किट नहीं हो उसको क्रश करके इसमें डाला है, इसमें डालेंगे। मैंने इसमें बेसन का आटा नहीं डाला है, मैंने जो मूंगफली के दाने और बिस्किट का क्रश था वो डाला है। आप ये डालिए, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और मेरी ग्रीन चटनी की वीडियो भी है, उसकी मैं लिंक भी डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगी, वो भी 1 चम्मच डालिए, उससे उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और इस मसाले को अच्छे से मिक्स करेंगे। मसाला अच्छे से मिक्स कर गया, इसको हम दूधी में ऐसे मसाले को रखेंगे, ऐसे पूरे भर देंगे। देखिए हमारी लौकी भर के रेडी हो गई है। अभी गैस पे हम कुकर रखेंगे, उसमें ऑयल डालेंगे। हमारा तेल गरम हो गया है, इसमें हम राई डालेंगे। हमारी सारी लौकी धीरे धीरे इसमें डालेंगे। और इसमें थोड़ा पानी डालेंगे और 2 सीटी इसको लगाएंगे। और हमारा जो बचा हुआ मसाला है वो भी इसमें डाल देंगे। तो देखिए हमारी भरी हुई लौकी की सब्जी रेडी हो गई है। देखने में बहुत ही अच्छी लग रही है और इसकी खुशबू भी बहुत ही अच्छी आ रही है। इसको गरम गरम रोटी के साथ खाइए, बहुत ही अच्छी लगेगी। बैंगन आलू तो आपने भर के बनाया है, लौकी कभी बनाई है कि नहीं मुझे नहीं मालूम, तो ये ऐसे ट्राई कीजिए, ये बहुत ही अच्छी लगेगी। और मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद।